श्रावण मास प्रतीक है वर्षा की बौछारों का, जो अपने साथ वातावरण में हरियाली, खुशी, आशा व उमंग लेकर आता है। इसी उमंग में सरोबार होकर शिमलापुर स्थित नाइटिंगेल स्कूल में तीज का त्यौहार पूरे उत्साह के साथ मनाया गया। इस अवसर पर आयोजित रंगारंग प्रोग्राम में छात्र छात्राओं ने पंजाबी गीतों पर जमकर गिद्धा, भांगड़ा व बोलियां डालकर खूब धमाल मचाई। जिस तरह मेले लगाए जाते सी पुराने समय ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੀਆਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੇਮ ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਵਾਤਾਵਰਣ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਝੂਲੇ ਲਗਾਏ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ, ਛੋਟੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 12ਵੀਂ ਕਲਾਸ ਦੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਤੱਕ ਨੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਗਿੱਧੇ ਦੇ ਨਾਲ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵਿਰਸੇ ਤੇ ਵਿਰਾਸਤ ਨਾਲ ਜੋੜਨ ਦਾ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸਟਾਫ ਮੈਂਬਰਸ ਵੱਲੋਂ। सावन दामी छम आउंदा, हर कोई देखो खुशी मनाउंदा। तैयार हो मुटियारां चलियां, तीज मनावन गलियां गलियां। तीज दे त्यौहार दी खुशी घर घर छाई। मेरे वल्लों थानू सब नू तीज दे त्यौहार दी लख लख वधाई। मैं थानू यही दसना चाहनी हाँ कि प्लीज़ अपने आने वाली पीढ़ी नू अगे भी जागरूक करो कि असी अपने पंजाबी सभ्याचार विच की करदे हुंदे सी, किवें असी त्रिंजणा विच बैठ के चरखा कत्तदे हुंदे सी। मैं थानू यही याद कराउणा। लुधियाना से जागृति लहर के लिए कुलबीर राही की रिपोर्ट।